हेलो एवरीवन, वेलकम टू बैंक ब्लॉगर। तो देखिए, चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग अभी कोरोना वायरस के चलते हुए हमारा क्लैरिकल का जो टाइपिंग टेस्ट है वो पोस्टपोन हुआ पड़ा था। अभी उन्होंने अपनी साइट के ऊपर स्लाइटली चेंज किया है। और वो चेंज क्या है, इंपॉर्टेंट एक नोटिस जो है उन्होंने इशू करा है। वो क्या है, दिस इज़ फॉर द इन्फॉर्मेशन टू दोज कैंडिडेट्स who were shortlisted for computer typing test and their test was scheduled for March 21, 22nd and 23rd, 2020 and later put on hold due to COVID-19 pandemic। तो देखिए, पेंडेमिक के चलते उन्होंने ये टेस्ट जो है अभी पोस्टपोन कर दिए थे। एज सुन एज द परमिशन टू होल्ड कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट इज रिसीव्ड फ्रॉम द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, द स्केड्यूल कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट विल बी इमीडिएटली पुट ऑन दिस वेबसाइट। टिल देन प्लीज कंटिन्यू टू विजिट दिस वेब पोर्टल रेगुलरली। तो देखिए, इसका जो स्केड्यूल होगा टाइपिंग टेस्ट का वो अभी अपडेट हो जाएगा जल्दी से जल्दी। हम ये मानकर चल सकते हैं कि ये टाइपिंग टेस्ट जो है वो अक्टूबर मंथ में ही हो जाए या मैक्स टू मैक्स नवंबर मंथ तक जा सकती है। तो जिन्होंने भी अगर ब्रेक लिया होगा टाइपिंग से अपनी, तो वो अपनी टाइपिंग के ऊपर दोबारा आ जाए। और ये आपको पता है कि क्वालिफाई नेचर की है, तो इसको क्वालिफाई कीजिए। अगर आपके मार्क्स अच्छे बन रहे हैं, मेरिट बन रही है आपकी, तो आपकी ज्वाइनिंग जो है वो क्लैरिकल में हो जाएगी। तो देखिए, अपनी टाइपिंग की तैयारी जो है वो करना शुरू कर दीजिए। 15 मार्च को जिनका टाइपिंग टेस्ट हुआ था उसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड करी हुई है अपने चैनल के ऊपर कि किस टाइप का पैराग्राफ आया था और किन किन बातों का हमने ध्यान रखना है वहाँ पर। और स्ट्रोक्स के रिगार्डिंग, टाइपिंग के रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड करी हुई है। तो इन सब का जो लिंक है आपको आई बटन पर भी मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी मिल जाएगा। अगर कोई भी डाउट हो तो आप इन वीडियोज़ को ज़रूर देखें और आने वाली वीडियोज़ के लिए चैनल के साथ बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर।